अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। 10 मरले का घर है, हाउस नंबर 140, टीपू सुल्तान ब्लॉक, बहरिया टाउन, लाहौर। ग्रे स्ट्रक्चर इसका कंप्लीट हो चुका है। ये इसका फ्रंट एलिवेशन है। बड़ा गेट है। ये इसकी साइड बार डिज़ाइन है। बड़ा गिराज है, 2 गाड़ियां खड़ी होने की जगह है। 1 कार स्पेस गेट की साइड पे भी है। ड्राइंग डाइनिंग एंट्रेंस और मेन एंट्रेंस अलग अलग है। साइड गली है इसमें। ये इस वक्त रेडी फॉर टाइल्स है सारी जगह, पूरा घर। ये छोटा सा एक स्टोर रूम बनाया हुआ है, वॉशिंग एरिया बनाया हुआ है, सेपरेट एंट्रेंस दी हुई है स्टेयर्स तक अंदर जाने के लिए। प्रॉपर होसियाँ बनी हुई हैं इसमें सीवरेज की। वेंटिलेशन के लिए हर बेडरूम की अलग विंडो दी गई है। ये वॉशरूम की विंडो है, होजी है। ये प्रॉपर पॉइंट्स हैं गीज़र के लिए, वॉशिंग मशीन के लिए। ये इसका एंट्रेंस लॉबी है। टीवी लॉन्ज है। ड्राइंग डाइनिंग है, बहुत अच्छी मेजरमेंट के साथ है। इसके अलावा ये किचन स्पेस है। बेडरूम है, अटैच बाथ है, साथ विंडो है। कपड़ों की बड़ी अलमारी की जगह दी है। ये 5 बेडरूम हाउस है। 2 बेडरूम्स नीचे हैं, 3 बेडरूम्स ऊपर हैं इसके। यहाँ पे ये वाली जगह कपड़ों की अलमारी के लिए सेपरेट दी गई है। इसके अलावा ये वॉशरूम का एरिया है। स्टेयर्स के साथ एक सेपरेट एंट्रेंस भी दी हुई है, जो मैंने आपको पहले भी दिखाई है। यहाँ से आप डायरेक्ट सीढ़ियों पर भी जा सकते हैं। ये अगेन लॉबी एरिया है। इसके अलावा ये स्टेयर्स जो हैं वो ऊपर टॉप फ्लोर तक जाती हैं। टेरेस है। बेडरूम, ये भी अटैच बाथ है। A+ कंस्ट्रक्शन है। ये घर हमने रेजिडेंस के लिए बना के दिया है। किचन है फर्स्ट फ्लोर पे, उसकी स्लैब्स हैं। अगेन बेडरूम है, अटैच बाथ है। इसमें भी सेपरेट अलमारी और जगह दी गई है। ये इसका टीवी लाउंज है। बेडरूम, फुल साइज़ की अलमारी। अगेन एक बैक साइड पे खिड़की आती है इस बेडरूम की।
तमाम बेडरूम्स वेंटिलेटेड हैं विंडोज़ के साथ। टॉप फ्लोर पे चलते हैं। ये टॉप फ्लोर एरिया है सारा। बड़ा सीमेंटेड और कंक्रीट से टैंक बना कर दिया है। सेपरेट वॉशरूम है ऊपर, स्टोर रूम है, इसको आप सर्वेंट रूम भी बना सकते हैं। व्यूअर्स, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो ज़रूर कमेंट्स कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। कोई भी क्यूरी कंस्ट्रक्शन के हवाले से हो तो मेरा मोबाइल नंबर इसके ऊपर है, ज़रूर कॉल कीजिएगा। बहुत शुक्रिया।